आज हम सीखेंगे एग्जॉस्ट फैन आप अपने घरों में, वर्क प्लेसेस में कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं। हमारे साथ है अशोक जी जो हमें बताएंगे एग्जॉस्ट फैन को घरों में कैसे लगाया जाता है। हमारे पास एडजस्ट फैन की फ्रेम है। ये हमारी उस एडजस्ट फैन की मोटर है। इसकी पंखुड़ियाँ हैं और इसकी सपोर्ट ये सपोर्ट 4 पत्ती है। हम पहले इस फ्रेम सपोर्ट पट्टी को हम फ्रेम में लगाएंगे। अशोक जी, हम एग्जॉस्ट फैन के पार्ट्स कनेक्ट करने से पहले आपसे जानना चाहेंगे कि कौन कौन से इंस्ट्रूमेंट और टूल्स यूज़ होते हैं एग्जॉस्ट फैन के लिए। एडजस्ट फैन के लिए हम पिलास, टेस्टर, पेचकस और चाबी का इस्तेमाल करते हैं। जब वायर ज्वाइंट करते हैं तो हम टेप की ज़रूरत पड़ती है, जो टेप हम इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, अब हम सीखेंगे कि एग्जॉस्ट फैन के डिफरेंट पार्ट्स को कैसे कनेक्ट किया जाता है। ये हमारा एडजस्ट फैन का फ्रेम है। ये हमारे पास सपोर्ट पत्तियाँ जो हम फ्रेम के अंदर लगाते हैं। आप देख सकते हैं एग्जॉस्ट फैन का फ्रेम, जिसके चारों तरफ कनेक्ट करने के लिए सपोर्ट पत्तियां लगाई जाती हैं। अशोक जी, कितने साइज का फ्रेम है? ये फ्रेम 12 इंच का है। आप देख सकते हैं चारों फ्रेम के सपोर्ट की जो पत्तियां हैं, चार पत्तियाँ फिट करते हैं, जिसमें हमारी मोटर टाइट होती है। मोटर फिट करते हैं हम। इसके बाद इस मोटर के इस पत्ती के ऊपर रखेंगे ऐसे। नट बोल्ट द्वारा इसको हम टाइट करेंगे। आप देख सकते हैं अशोक जी मोटर के चारों पॉइंट्स को, जहाँ पे ये स्क्रूज को टाइट कर रहे हैं जिससे कि ये फ्रेम से अटैच हो सके। अशोक जी, एग्जॉस्ट फैन का क्या यूज होता है? एग्जॉस्ट फैन हमारे घरों के अंदर जो हवा होती, गर्म हवा होती है, उसको बाहर निकालता है। या रसोई घर में लगाते हैं, या किचन में लगाते हैं, या बाथरूम में लगाते हैं। जैसे हमारे अंदर का रूम है, उसका हवा कहीं बाहर बाहर से अंदर नहीं आ रही है, अंदर की हवा बाहर नहीं जा रही है, तो इसके लिए एडजस्ट फैन को यूज करते हैं, जो हमारे अंदर की गर्म हवा को बाहर फेंके। अशोक जी ने हमें बताया एग्जॉस्ट फैन का यूज़ हम घर में वेंटिलेशन पर्पस के लिए करते हैं, जिससे कि हमारे घर के अंदर ऑफिसेज में किचन की जो अंदर की हीट है वो हम सराउंडिंग में ट्रांसफ़र कर सकें। मोटर को ऐसे फ्रेम के अंदर फिट करने के बाद हम इसको चाबी या प्लायर से टाइट करते हैं, जो हमारा अच्छी तरह से टाइट हो जाए, लूज ना हो। तो फैन हमारा खुल कर नीचे आ जाए। प्लास की हेल्प से हम चारों स्क्रूज को अच्छे से टाइट कर देते हैं। आप देख सकते हैं स्क्रूज को टाइट करते हुए। हमने मोटर को फ्रेम से अटैच कर दिया। मोटर को अटैच करने के बाद हम इसके पंख को लगाएंगे, जो हमारे हवा मोटर के साथ ये सॉफ्ट में लगा होता है। आप देख सकते हैं ये विंग्स
जो हम मोटर से कनेक्ट करने जा रहे हैं। एक स्क्रू ड्राइवर की हेल्प से हम एग्जॉस्ट फैन के ब्लेड्स को टाइट कर सकते हैं। कुछ टाइट करते वक्त हमें पूरी सावधानी बरतनी है क्योंकि ये पूरे टाइट होना चाहिए। अगर ये टाइट नहीं होगा तो ये फैन मोटर घूमते के साथ ये बाहर आ जाएगा। बाहर आने के बाद दुर्घटना हो सकती है। इसके बाद मोटर के दूसरे सिरे में कैपेसिटर लगाएंगे। आप क्या करने जा रहे हैं अब अशोक जी? हम मोटर के साथ कैपेसिटर जोड़ रहे हैं जो हमारे पंखे को बिजली सप्लाई करेगा और इसको मोटर को घुमाता है। अशोक जी ने हमें अभी अभी बताया कि कैपेसिटर का क्या फंक्शन होता है। इसको हम इंसुलेशन टेप से इसको टैपिंग करते हैं जो हमारा करंट खुला ना रहे। आप देख सकते हैं कैपेसिटर को मोटर के टर्मिनल से कनेक्ट कर दिया है। टर्मिनल को कनेक्ट करने के बाद हम अब इसका कवर लगा रहे हैं। आप देख सकते हैं अशोक जी के हाथ में मोटर का कवर है। क्या पर्पस है अशोक जी इस कवर का? कवर का एक जो हमारी मोटर बाहर से खुली होती है इसमें इस कवर से ढक जाएगा और ढकने के कारण इसमें कोई छिपकली या किसी प्रकार के जंतु इसमें नहीं जाएंगे। दूसरा इसमें इसके अंदर पानी नहीं जा पाएगा। कैपेसिटर को कनेक्ट करने के बाद उसके ऊपर कवर से उसको कवर कर ढक दिया जाता है और उसके मोटर के जो टर्मिनल्स हैं उसको किस प्रकार हम बाहर निकाल रहे हैं आप देख सकते हैं। अशोक जी हमने कौन सा टर्मिनल बाहर निकाला है यहाँ पर? ये हमारे ये फेस का और न्यूट्रल का टर्मिनल है जो हमारे पास बाहर निकला हुआ है। जो दीवार पे जब लगाते हो हमारा वो जो बिजली का पॉइंट होगा उससे हम ज्वाइंट करेंगे इसको। हमारा ये टाइट होकर के तैयार हो। आप देख सकते हैं हमने फ्रेम के डिफरेंट पार्ट्स को मोटर से और उसके ब्लेड से कनेक्ट कर दिया है कुछ इस तरह। अशोक जी इसके बाद अब हम क्या करेंगे? इसके बाद हम इसको अब जहाँ हमें लगाना होगा किचन में लगाना होगा या बाथरूम में लगाना होगा या रूम में लगाना होगा तो हम उस जगह पर ले जाएंगे और वहाँ पर इसको टाइट करेंगे और फिर उसको वहाँ जो बिजली का पॉइंट लगा होगा वो वहाँ उससे कनेक्ट करेंगे। किस तरह हम ये टाइट कर सकते हैं? हम यहाँ पे देख रहे हैं कुछ होल्स किए हुए हैं चारों तरफ एक एग्जॉस्ट फैन के फ्रेम में। इसका क्या फंक्शन है? ये एग्जॉस्ट फैन के फ्रेम में 4 होल हुए हैं। हम दीवार में ऐसे ही 4 होल करेंगे और या लकड़ फ्रेम 4 बना करके इसके अंदर ऐसे गोलाकार कटा होगा काटेंगे। उस काटने के बाद उसके साथ इस फ्रेम को हम फिट करेंगे जो नट बोल्ट द्वारा इसको टाइट करेंगे इसमें। अशोक जी अब हमें बताएंगे कि एग्जॉस्ट फैन में कौन कौन सी प्रॉब्लम्स आ सकती हैं? देखिए एग्जॉस्ट फैन के अंदर पहला प्रॉब्लम तो कैपेसिटर की आ सकती है, फिर इसकी बैंडिंग की आ सकती है जो बैंडिंग भी फूक सकती है। इसके अंदर बूश लगाते हैं या बैरिंग लगा होता है वो बैरिंग कट सकती है या बूश जाम हो सकता है। इसके अंदर शाफ्ट है, शाफ्ट भी कट सकती है। यही प्रॉब्लम हो सकता है एग्जॉस्ट फैन के अंदर और कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। तो यानी कि जितनी भी प्रॉब्लम्स होती हैं वो एक मोटर के अंदर आएंगी बेसिकली। जो भी प्रॉब्लम आती है मोटर के अंदर आती है। कभी कभी ऐसा होता है जब ये पंखुड़ियाँ लूज होती है तो खुल करके टूट जाती हैं जो बाहर निकल जाती हैं। क्या कोरोजन जंग लगने का भी इसमें प्रॉब्लम आ सकती है? जंग लगने की इसमें खास तौर पर जंग लगता नहीं है क्योंकि इसमें ग्रीसिंग होती है। ग्रीसिंग जो होती है बैरिंग के अंदर होती है। बैरिंग जब तक कोई चलता रहेगा जब तक जंग नहीं लगता है। जब बैरिंग टूट जाती है तो बैरिंग टूटती है, जंग लगता ही नहीं। इसके अंदर कचरा आ सकता है इसके अंदर।
अशोक जी, अगर रिपेयर कराना हो हमें अपना एग्जॉस्ट फैन तो हम कैसे कर सकते हैं? अब पहले सर्वप्रथम तो रिपेयर करना हो, अगर मोटर फूक गई तो मोटर की रिपेयर करते हैं, तो हम एडजस्ट फैन को फ्रेम से मोटर को बाहर निकालते हैं, उसकी पंखुड़ियाँ खोलते हैं, उसके बाद बाइंडर के पास ले जाते हैं, जो हम बाइंडिंग कराते हैं इसकी, और फिर हम उसको ऐसे ही ले आकर के उसको जैसे हमने जैसे खोलते हैं उसी तरह से हम उसको फिर फिट करते हैं, पंखुड़ियाँ लगा मोटर फिट करके पंखुड़ियाँ लगाते हैं, फिर कनेक्शन करते हैं। अशोक जी ने हमें बताया कि एग्जॉस्ट फैन में कौन कौन सी प्रॉब्लम डिफेक्ट्स आ सकते हैं। इन केस अगर मेजर प्रॉब्लम होती है मोटर में, तो इस केस में हम मोटर को रिप्लेस कर देते हैं और हमारा एग्जॉस्ट फैन ठीक से वर्क करने लगेगा। अशोक जी, मार्केट में और भी तरह के एग्जॉस्ट फैन मिलते हैं, जैसे प्लास्टिक का, पीवीसी का, तो कौन सा बेटर रहता है दोनों में से? देखिए, फैन तो वही जो एडजस्ट फैन हो या सीलिंग फैन हो या टेबल फैन हो, कोई भी फैन हो, प्लास्टिक के भी बन के आते हैं, क्योंकि आज कॉस्ट ज़्यादा, लोहे के कॉस्ट ज़्यादा है, इसलिए प्लास्टिक के अब इस्तेमाल होना शुरू हो गया। लोहे की कॉस्ट में है कि लोहा जो है कभी भी मजबूत रहता है, उसके अंदर मजबूती होती है, इसको टूटने का डर नहीं रहता। प्लास्टिक के कभी भी गर्म होकर के पिघलने का भी डर रहता है और टूटने का भी डर रहता है, यही अंतर होता है। आज के कंपनियां अपने अपनी सुविधा के अनुसार, अपने सेल के अनुसार वो प्लास्टिक के या लोहे के जो भी बना के बेच रही है, वो तो कंपनियों का सुविधा है, उसमें सस्ता और महंगे की बात है। तो प्लास्टिक के भी रेट वही बिक रहे हैं और लोहे के भी रेट उसी तरह से बिक रहे हैं, दोनों के रेट में सेम कोई खास अंतर नहीं है। अशोक जी ने हमें बताया प्लास्टिक और लोहे के एग्जॉस्ट फैन में क्या डिफरेंस होता है। अशोक जी ने हमें बताया एग्जॉस्ट फैन को हम कैसे लकड़ी के फ्रेम से लगा सकते हैं। अब अशोक जी हमें बताएंगे कि एग्जॉस्ट फैन के कनेक्शंस को हम मेन लाइन से कैसे कनेक्ट करते हैं। देखिए यार, जिस फैन को हमने लकड़ी के फ्रेम से ऐसे फिक्स कर दिया, फिक्स करने के बाद हम इस मेन कनेक्शन को ज्वाइंट करते हैं। ज्वाइंट करने से पहले हम इसका वायर को चेक करते हैं कि इसमें लाइट है या नहीं है, टेस्टर द्वारा ऐसे चेक करते हैं। हमारा स्विच या एमसीबी जो भी है हम बंद कर रखे हैं, बंद करने के बाद हमारा लाइट नहीं आ रही, हम इसको ज्वाइंट करते हैं। अब अशोक जी ने हमें बताया मेन लाइन को एग्जॉस्ट फैन से कनेक्ट करने के लिए सबसे पहले हम एमसीबी को ट्रिप कर देते हैं, ऑफ कर देते हैं, ताकि हमें सेफ्टी बनी रहे हमारी। अब हम आप देख सकते हैं कैसे कनेक्शंस किए जा रहे हैं। वायर को कनेक्ट करने के बाद हम इस पर टेपिंग करते हैं, आइसोलेशन टेप या पीवीसी टेप होता है, हम इसे टेपिंग करते हैं। आपने देखा कैसे कनेक्शंस किए जा रहे हैं, उसके बाद पीवीसी इंसुलेशन टेप से इसको कवर कर देते हैं सिक्योरिटी के लिए, ताकि कोई भी लूज कनेक्शन ना रहे। वायर को कनेक्ट किया, कनेक्ट करने के बाद पीवीसी टेप से इसको कवर कर दिया। कवर करने के बाद अब हम इसको स्विच से ऑन करके देखेंगे कि हमारा फैन चल रहा है नहीं चल रहा। एग्जॉस्ट फैन की वर्किंग के लिए अब हम इसको स्विच ऑन करके देखेंगे वेदर कि ये ठीक से वर्क कर रहा है या नहीं। आप देख सकते हैं स्विच ऑन करने के बाद एग्जॉस्ट फैन ठीक से वर्क कर रहा है। आपने सीखा एग्जॉस्ट फैन के कनेक्शंस कैसे किए जाते हैं, कैसे इसको हम अपने घरों में इंस्टॉल कर सकते हैं, और एग्जॉस्ट फैन का पर्पस क्या होता है।